So, hello guys, welcome back to Crazy, that is Concept Revision Anytime, Anywhere for JEE Mains, Advanced and other competitive examinations. Welcome back to our channel. We hope that you are safe and enjoying well at your homes. So today we will be starting with the fourth lecture. Today we'll be starting with the fourth lecture of Mole Concept, that is continuing. We have completed so far three lecture, हमने तीन lecture complete कर चुके हैं. तो अगर आपको fourth lecture समझना है, तो first go and see the videos of the first three lectures, then only you will be able to understand this fourth lecture, right? So myself is Mitesh Bharadwaj. मैंने अपना introduction last video में दे दिया था, तो आपको मेरे बारे में भी जानना है, तो you can go and watch the last video. So here we will be focusing more on concentration terms. What are concentration terms? Concentration terms क्या होती है? The term which is used to identify the composition of solution with respect to solute or solvent. Solute or solvent के respect में जो solute और solvent के respect में जो term use की जाती है to identify the solution with respect to solute and solvent, उसको हम क्या बोलते हैं? Concentration term बोलते हैं. और total हमारे 7 में ये 7 concentration terms है. कौन-कौन सी? First is molarity, then mole fraction, then your weight by weight percentage, and then your weight by volume percentage. Then there is something called parts per million or parts per billion. That is your ppm, right? PPB. तो parts per million और parts per billion, ये दो भी syllabus में दोनों अलग-अलग terms हैं, and that is your normality. लेकिन हम parts per million पर ज़्यादा focus करेंगे, क्यों? क्योंकि हमारे syllabus में जो previous year के अंदर आपके JEE mains advanced के अंदर जो भी questions आए हैं, या जैसे मैं example ले लूँ, चाहे bit set का आप exam देख लीजिए, चाहे आप comet के previous years papers देख लीजिए, चाहे आप MHCET के previous years के papers देख लीजिए, आपको parts per million पे सवाल बहुत कम मिलेंगे, आपको parts per million पे ज़्यादा मिलेंगे. पार्ट्स पर बिलियन मोरओवर जो है मतलब इन एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता था. एक नीट देख लीजिए आप, जेईई के पेपर्स देख लीजिए, इनके अंदर पार्ट्स पर मिलियन बिलियन नहीं पूछा जाता, ओनली पार्ट्स पर मिलियन इज आस्क्ड. नेक्स्ट 7th इज योर नॉर्मलिटी. सो वी विल बी कवरिंग फर्स्ट 6 concentration terms in this video. There will be a separate video on normality. Normality काफी important concentration term है और आपकी equivalents और उन सबके concepts इसमें involved होते हैं, तो इसके लिए एक separate dedicated video अलग से रहेगा. That will be I guess 5th part of the video or 6th part of the video depending on the further topics. Now सबसे पहले हम देखते हैं molarity क्या होती है. Molarity क्या होती है? Moles of a given solute present in 1 liter of solution, उसको अपन molarity बोलते हैं. क्या होते हैं? 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन में सॉल्यूट के कितने मोल्स हैं? मोल्स ऑफ गिवन सॉल्यूट प्रेजेंट इन 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन, उसको अपन क्या बोलते हैं? मोलैरिटी बोलते हैं. दैट इज टर्म्ड एज योर मोलैरिटी. और मोलैरिटी को हम कैपिटल एम से डिफाइन करते हैं, एंड इट्स रीडेड एज मोलर. फॉर एग्जाम्पल, किसी सॉल्यूशन की मोलैरिटी एक्स एम है, तो इट इज रीडेड एक्स मोलर, राइट? और इसकी जो यूनिट होती है, दैट इज योर मोल्स पर लीटर, राइट? इसकी जो यूनिट होती है, दैट इज योर मोल्स पर लीटर. क्यों? क्योंकि ये है क्या? मोल्स ऑफ अ सॉल्यूशन प्रेजेंट इन 1 लीटर ऑफ द सॉल्यूशन, इसलिए अपन इसकी यूनिट मोल्स पर लीटर के अंदर निकालते हैं. ये क्या है? टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी है, बिकॉज वॉल्यूम इज टेम्परेचर डिपेंडेंट. एक चीज याद रखनी है आपको, जितने भी अपन कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ेंगे, किसी के भी फॉर्मूले में, ध्यान से सुनना, किसी के भी फॉर्मूले में अगर आपको वॉल्यूम की टर्म दिखती है, देन दैट कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज योर टेम्परेचर डिपेंडेंट. That concentration term is temperature dependent. How that is temperature dependent? Because ideal gas equation से PV is equals to nRT होता है, तो volume directly proportional to temperature होता है for ideal gases as well as for fluids. Rather we can say that fluids like gases and liquids. तो volume is directly proportional to temperature. तो जो भी concentration term हम पढ़ेंगे, अगर उसके formula में आपको volume का term दिखता है, आप फॉर्मूले को ट्रांसफॉर्म करके वॉल्यूम का टर्म नहीं लाएंगे. अगर ओरिजिनली जो उसका ट्रेडिशनल फॉर्मूला है, रादर आई कैन से ट्रेडिशनल फॉर्मूला जो उसका चला आ रहा है,
उसके अंदर अगर ओरिजिनली वॉल्यूम का टर्म है, दैट टर्म इज योर दैट कॉन्सेंट्रेशन टर्म इज योर टेम्परेचर डिपेंडेंट कॉन्सेंट्रेशन टर्म एंड दैट कैन नॉट बी यूज्ड फॉर एक्सपेरिमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू. Why experimental point of view? क्योंकि एक जगह पे कुछ और वैल्यू देगा, टेम्परेचर चेंज करते कुछ और वैल्यू हो जाएगा. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, डायरेक्टली कुछ एग्जाम्स के अंदर, इवन जेईई मेंस के अंदर डायरेक्टली पूछ जाता है मोलैरिटी और मोलैलिटी पे कि कौन सा टेम्परेचर डिपेंडेंट है कौन सा नहीं है. तो बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं. तो टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी because volume is temperature dependent, this concentration term is not used for experimental point of view. ये point काफी ज़्यादा important है. इस point पे आप especially emphasize करेंगे. This term is not used for experimental point of view. Experimental point of view के लिए हम इसको use नहीं करते. Next is your mathematical form of molarity. Molarity को mathematically कैसे represent करते हैं? हमने पढ़ा moles of a given solute present in 1 liter of solution. So nothing but molarity is moles of given solute upon volume of solution, that is your n by v. And remember, जो आपको यहाँ पे volume लिखना है, वो liters के अंदर लिखना है. Now, what is your m? m is nothing but mass of, or rather say weight. वैसे mass और weight का chemistry में कुछ फर्क होता नहीं है, but saying weight is more traditional, you know, right? So, weight of solute upon मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सोल्यूट इनटू वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन. मैंने कुछ नहीं करा, हमने पार्ट वन की वीडियो का जो पार्ट वन है उसमें हमने एक चीज पढ़ी थी. उसमें हमने क्या पढ़ी थी? उसमें हमने पढ़ा था, उसके अंदर हमने पढ़ा था कि जो आपका मोल्स होता है, क्या होता है आपका, जो भी मोल्स होते हैं, दैट इज नथिंग बट मास ऑफ गिवन सब्सटेंस और रादर वेट लिख लो अपॉन मॉलिक्यूलर वेट. ये हमने पढ़ा था. तो बस मैंने कुछ ही नहीं किया, ये वाला जो मेरा फॉर्मूला है इसके अंदर मैंने क्या करा, वॉल्यूम को सब्स्टिट्यूट कर दिया. ठीक है, आगे आगे देखते हैं. नाउ अगर आपको क्वेश्चन के अंदर ए का मोल फ्रैक्शन दिया, वी आर कंसीडरिंग मोलैरिटी फॉर सम सब्सटेंस ए प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन, राइट. अगर आपको उसका मोल फ्रैक्शन दिया है, तो अब हमको जो वेट ऑफ क्या है, आपके पास वेट ऑफ सॉल्यूट है, उसको हमको मोल फ्रैक्शन की टर्म्स के अंदर लिखना है. तो हम एक बात ऐसे बोल सकते हैं कि मोल्स ऑफ ए अपॉन टोटल मोल्स इज योर मोल फ्रैक्शन ऑफ ए. मोल फ्रैक्शन भी एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, हम पढ़ेंगे. तो वहां पे ये फॉर्मूला आता है. तो हम मोल्स ऑफ ए को क्या लिख सकते हैं, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए इंटू टोटल मोल्स. उसको इस फॉर्मूले में सब्सटीट्यूट कर सकते हैं. तो वो कितना बन जाएगा, एक्स ए इंटू टी अपॉन वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन इन लीटर. वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर. तो ये भी एक आपके पास मोलैरिटी का क्या आ गया, फॉर्मूला आ गया. नेक्स्ट और भी बहुत सारे फॉर्मूले हम डिराइव कर सकते हैं. वो कैसे डिराइव करेंगे, मतलब बेसिक जो आपको बेसिक जिस पे आपको स्टिक रहना है ना, जो बेसिक आपकी बेसिक चीज है उसके ऊपर आपको स्टिक रहना है. बेसिक चीज आपकी क्या है, बेसिक चीज आपकी सिंपल है, जो भी आपकी मोलैरिटी है, दैट इज योर मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर. इस पे आपको स्टिक रहना है, राइट. अब मैंने मोल्स को लिख दिया, वेट ऑफ सॉल्यूट अपॉन मास ऑफ सॉल्यूट. तो डब्ल्यू ए अपॉन एम ए. तो दिस कैन बी रिटन एज डब्ल्यू ए अपॉन एम ए इनटू वी इन लीटर, राइट. नाउ अब मैं क्या लिख सकता हूं, मेरे को एक चीज और पता है कि मोल्स ऑफ ए अपॉन टोटल मोल्स ऑफ सॉल्यूशन और कॉम्पोजिशन इज इक्वल्स टू मोल फ्रैक्शन ऑफ ए. तो मोल्स ऑफ ए को मैं क्या लिख सकता हूं, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए इनटू टी. तो मोलैरिटी का आपका एक और क्या फॉर्मूला आ गया, मोल्स. देन मोल्स कैन बी रिप्लेस्ड बाय एक्स ए इनटू टी अपॉन वी सॉल्यूशन इन लीटर. नेक्स्ट हम एक चीज और बोल सकते हैं, अगर हमको सॉल्यूशन की क्या गिवन है, अगर हमको सॉल्यूशन की डेंसिटी पता है, क्या पता है, डेंसिटी पता है, देन वी कैन सी दैट डेंसिटी इज इक्वल्स टू मास अपॉन वॉल्यूम. Rather than solution की density के बजाय आप यहाँ पे लिखिए कि जो भी substance A है उसकी density पता है. Solution की density का हम बाद में इसी molarity में आगे discuss करेंगे. आपको substance A की क्या पता है, density पता है. आपको A की क्या पता है, density पता है. तो उसका mass किसके बराबर हो जाएगा, उसकी density into उसका volume. ये volume किसका है, substance का volume है, right. तो हम वापस से molarity को क्या लिख सकते हैं, moles upon volume, and moles is nothing but D into V substance upon V solution in liter, right? D into V substance upon V in liter. अगर हमें molarity निकालनी है और हमें solution की density given है, हमें क्या given है, solution की density given है, हमें density आपके पास solution की दे दी substance की बजाय, तो हम क्या करेंगे, density is equals to mass of solution
अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। तो यहां से हम निकालेंगे मास ऑफ सॉल्यूशन इज योर डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, एंड मास ऑफ सॉल्यूशन इज नथिंग बट मास ऑफ सॉल्यूट प्लस मास ऑफ सॉल्वेंट, दैट इज इक्वल्स टू डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन दिया हुआ है तो सॉल्वेंट आपको पता होगा, तो यहां से मास ऑफ सॉल्यूट कितना आ जाएगा, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन माइनस वॉल्यूम ऑफ मास ऑफ सॉल्वेंट। तो हम ये भी सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, नथिंग। तो आपके पास मोलैरिटी का एक और क्या फॉर्मूला आ जाएगा, मोलैरिटी का एक और आपके पास फॉर्मूला निकल के आ गया, मास ऑफ सॉल्यूशन, मास ऑफ सॉल्यूशन इज नथिंग, मास ऑफ सॉल्यूट इज डी सॉल्यूशन इनटू वी सॉल्यूशन माइनस वेट ऑफ सॉल्वेंट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर। और हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, हम मोल्स को अलग अलग तरह से एक्सप्रेस कर रहे हैं। अगर आपको जो सॉल्वेंट है, ये सॉल्वेंट के लिए सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन दे दिए तो कुछ भी नहीं करना, इसके वेट को आप क्या लिख सकते हैं, वेट, इसके वेट को आप क्या लिख सकते हैं वो देखते हैं। देखिए मोल्स क्या होते हैं, वेट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट। तो आप वेट को क्या लिख सकते हैं, वेट को लिख सकते हैं मोल्स इंटू मॉलिक्यूलर वेट, मोल्स इंटू मॉलिक्यूलर। और मोल्स को आप डायरेक्टली लिख सकते हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ बी इंटू एन, मोल फ्रैक्शन ऑफ बी इंटू एन टोटल इंटू मॉलिक्यूलर वेट, इंटू मॉलिक्यूलर वेट ऑफ बी, डायरेक्टली ये लिख सकते हैं। तो इसको भी डब्ल्यू बी की जगह सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो देखिए एक और मोलरिटी का क्या फॉर्मूला आ गया, एक और मोलरिटी का फॉर्मूला आ गया, डी सोल्यूशन इंटू वी सोल्यूशन माइनस मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट इंटू टोटल मोल्स इंटू मास ऑफ मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्वेंट या मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्वेंट अपॉन वी सोल्यूशन इन लीटर। तो हमने कुछ भी नहीं किया, हमने सिर्फ मोल्स को अलग अलग तरह से चेंज किया। तो वैसे तो मैंने आपको सारे डिराइव करके बता दिए, बट आपको जो ट्रेडिशनल फॉर्मूला है ना, दैट इज मोलैरिटी इक्वल्स टू मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर्स, आपको इस ट्रेडिशनल फॉर्मूले के ऊपर स्टिक रहना है। बिलीव मी, आप सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखेंगे ना और सिंपल टर्म्स याद रखेंगे कि सॉल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, डेंसिटी का फॉर्मूला मास अपॉन वॉल्यूम होता है, तो आपको इतना सारा करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन फिर भी हम एक बार सारे फॉर्मूले को लिस्ट कर देते हैं। वैसे मैं याद नहीं रखता, मैं एग्जाम में डिराइव ही करता हूं। नथिंग बट योर मोलैरिटी, मोलैरिटी इज इक्वल्स टू मोल्स ऑफ सॉल्यूट। हम एक चीज याद रखना, ए हम यूज कर रहे हैं सॉल्यूट के लिए एंड बी इज रेफरिंग फॉर सॉल्वेंट, ठीक है, एंड डब्ल्यू इज योर मॉलिक्यूलर वेट। अगर मैं लिखता हूं डब्ल्यू ए तो दैट इज मॉलिक्यूलर वेट ऑफ ए, और अगर मैं लिखता हूं डब्ल्यू बी दैट इज मॉलिक्यूलर वेट ऑफ बी, राइट। तो नथिंग बट मोलैरिटी इज मोल्स ऑफ सॉल्यूट यानी एन ए अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर। उसके बाद हमने नेक्स्ट क्या देखा, वेट ऑफ सॉल्यूट अपॉन, वेट ऑफ सॉल्यूट अपॉन मास ऑफ सॉल्यूट, नॉट वेट, दैट इज नॉट मॉलिक्यूलर वेट, सॉरी, दैट हम वेट के लिए यूज करते हैं, जनरल फॉर्मूले जो होते हैं उनके अंदर, वेट ऑफ ए अपॉन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ ए इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, राइट, दैट इज इक्वल्स टू नथिंग बट हम मोल्स को मोल फ्रैक्शन ऑफ ए इंटू टोटल मोल्स लिख के वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर कर सकते हैं, राइट। डायरेक्टली हम क्या लिख सकते हैं, अगर हमको सॉल्वेंट का पता है तो हम 1 माइनस एक्स भी कर सकते हैं इंटू एन टोटल अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर लिख सकते हैं। एक ये मैंने कैसे लिख दिया ये मैं भी बताता हूँ, हम अभी जब मोल फ्रैक्शन पढ़ेंगे तब हम ये जानेंगे कि जितने भी कॉम्पोनेंट्स हैं उन सबके मोल फ्रैक्शन जो होते हैं ना उनका सम 1 होता है। तो एक्स ए और एक्स बी दो प्रेजेंट है तो एक्स ए प्लस एक्स बी कितना होगा, 1 होगा। तो यहाँ से जो भी एक्स बी होगा वो 1 माइनस एक्स ए हो जाएगा, तो वो यहाँ पे मैंने सब्स्टिट्यूट कर दिया। एक हमने देखा वॉल्यूम और डेंसिटी के टर्म्स में ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट के लिए, सॉल्यूट के लिए, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट इंटू डेंसिटी ऑफ सॉल्यूट, volume of solute into density of solute is nothing but mass of solute, is nothing but mass of solute upon molecular mass of solute into volume of solution in liter. This अगर हम solution के लिए देखते हैं तो solution के लिए हम क्या लिख सकते हैं, volume of solution into density of solution minus your weight of solvent, that is weight of solute. Density solution into volume of solution से आपको क्या मिलेगा, weight of solution मिलेगा, and weight of solution is weight of solute plus weight of solvent, तो हमें तो weight of solute चाहिए तो weight of solvent उसमें से हमने minus कर दिया, upon ये आ गया आपके पास upon
ये तो आ गया आपका मास ऑफ सॉल्यूट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर। बुक्स के अंदर इतने सारे फॉर्मूले दिए हुए होते हैं तो इसलिए हमने बता दिया। एक तरीके से और हम इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट इन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन माइनस माइनस ये वाला जो हमने फॉर्मूला लिखा दैट इज मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट इनटू मोल्स ऑफ सॉल्वेंट इनटू मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्वेंट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर। तो आप देखिए हमने जो जो भी फॉर्मूलेज डिराइव किए ना, आप ये देखिए कि हमने जो जो भी फॉर्मूलेज डिराइव किए जितने भी, सबके अंदर हमने मोल्स को चेंज किया है। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा था कि ये जो कन्वेंशनल फॉर्मूला है ना, मोलैरिटी इज इक्वल्स टू मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपॉन मास ऑफ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, तो आप ये याद रखें, आपके लिए ज्यादा कन्वीनियंट होगा रादर देन इतना सब याद रखने की बजाय आप ये याद रखें कि मोलैरिटी इज इक्वल्स टू मोल्स ऑफ सॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। बस ये एक फॉर्मूले को एक फॉर्मूले को आप रट लीजिए और आप जो ये मोल्स ऑफ सॉल्यूट है ना इसको चेंज करना सीखिए। इन फॉर्मूलेस को एक बार पढ़ेंगे तो हम आपको पता लग जाएगा कि हमने जो मोल्स ऑफ सॉल्यूट है उसको कैसे कैसे चेंज किया विद रिस्पेक्ट टू सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट। तो ये आप लिख लीजिए वीडियो पॉज करके, वी विल बी मूविंग टू नेक्स्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म नाउ राइट। सो ये एक्स मोलर सॉल्यूशन कहीं पे लिखा हो, इफ एक्स इट्स नॉट मोलर, इस करेक्ट करें इट्स मोलर। एक्स मोलर ए बी सॉल्यूशन का मतलब क्या है कि एक सॉल्यूट है ए बी, उसका अगर एक लीटर है सॉल्यूशन का, सॉल्यूशन के एक लीटर सॉल्यूशन में एक्स मोल्स ऑफ सॉल्यूट ए बी प्रेजेंट है, उसका मतलब होता है कि एक्स मोलर ए बी। एक्स मोलर ए बी का मतलब एक लीटर सॉल्यूशन में ए बी के एक्स मोल्स हैं, ये होता है एक्स मोलर सॉल्यूशन। कभी भी आपको दिख जाए, जैसे मान लो आपको दिख जाए टू मोलर सॉल्यूशन ऑफ NaOH, तो आप क्या मानेंगे कि एक लीटर सॉल्यूशन में NaOH के दो मोल है राइट, आपको ये अज्यूम करना है। उसके बाद अगर आपको मोलैरिटी ऑफ सॉल्यूशन गिवन है लेकिन आपको वॉल्यूम के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप टोटल वॉल्यूम को एक लीटर या 1000 ml मान के आगे प्रोसीड कर सकते हैं और कैलकुलेशंस कर सकते हैं, हम एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। अगर आपको डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन गिवन है देन अज्यूम वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इज 1 liter एंड कैलकुलेट मास ऑफ द सॉल्यूशन यूजिंग द फॉर्मूला डेंसिटी इज इक्वल्स टू मास अपॉन वॉल्यूम। देखिए आपको ये फॉर्मूला याद रखना और मोल्स को बार बार चेंज करते रहना है तो आप इजीली जो है आप फॉर आंसर तक पहुंच जाएंगे और जो हमने इतने सारे फॉर्मूले डिराइव किए उन तक पहुंच जाएंगे। जैसे कि अब आपको क्या करना है, पहले तीन टर्म समझना है क्योंकि आगे वाले क्वेश्चन के आगे वाले एग्जाम्पल के अंदर यूज करने जा रहा हूं मैं, इसलिए पहले समझा रहा हूं। पहले देखिए कि वेट बाय वेट परसेंटेज क्या होता है, वेट बाय वेट परसेंटेज होता है मास ऑफ गिवन सब्सटेंस अपॉन टोटल मास इनटू 100, ये होता है वेट बाय वेट। अगर मेरे को बोलना है कि एक कंपाउंड है, एक कंपोजिशन है जिसके अंदर दो कंपाउंड से बना हुआ है कंपोजिशन ए और बी और टोटल वेट डब्ल्यू है, तो मेरे को वेट मान लीजिए वेट बाय वेट परसेंटेज ऑफ ए निकालना है तो मैं क्या लिखूंगा डब्ल्यू ए अपॉन डब्ल्यू टोटल यानी डब्ल्यू ए प्लस डब्ल्यू बी इंटू 100, वेट जो कि गिवन है यानी डब्ल्यू ए अपॉन डब्ल्यू ए प्लस डब्ल्यू बी इंटू 100, ये वेट बाय वेट परसेंटेज हो जाएगा। सिमिलरली आपको वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज निकालना है तो मास ऑफ सब्सटेंस इन केजी और ग्राम अपॉन वॉल्यूम ऑफ सब्सटेंस इन लीटर और ml इंटू 100, यहाँ पे मैंने यूनिट स्पेसिफाई करा है और ऊपर वाले में नहीं करा, क्यों, ऊपर भी मास है नीचे भी मास है, बस ध्यान रखें यहाँ ग्राम में रख रहे तो यहाँ भी ग्राम में रखना है और यहाँ अगर किलोग्राम में रखना है तो यहाँ भी किलोग्राम में रखना है तो वो कट जाएगा। लेकिन इसमें वेट बाय वॉल्यूम है तो दोनों की यूनिट्स अलग अलग है, तो अगर आप केजी में ऊपर मास लिख रहे हैं तो लीटर में ही वॉल्यूम लिखेंगे और अगर आप ग्राम में मास लिख रहे हैं तो मिलीलीटर में वॉल्यूम लिखेंगे और इनटू 100 कर देंगे तो वो आपका वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज आ जाएगा। सिमिलरली वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज में भी आपको यूनिट स्पेसिफाई करने की जरूरत नहीं है, वॉल्यूम ऑफ अ गिवन सब्सटेंस अपॉन टोटल वॉल्यूम इनटू 100, अगर ऊपर लीटर में लिए हो तो नीचे भी लीटर में लोगे और अगर ऊपर मिलीलीटर में लिए हो तो नीचे भी मिलीलीटर में लोगे और इनटू 100 करने से आपको वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज मिल जाएगा। अब हम आगे एक बढ़िया सा प्यारा सा स्वीट सा एग्जांपल करते हैं राइट, दैट एग्जांपल इज गोइंग लाइक दिस। आपको बोला है कि देयर इज 2 mNaOH, तो 2 mNaOH का मतलब है सबसे पहले हमने देखा 2 मोलर NaOH सॉल्यूशन इज प्रेजेंट एंड डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इज 1.2 g/ml देन कैलकुलेट, और हमको 5 पार्ट्स दे दिया, आपको 5 पार्ट नहीं देंगे, आपको कोई भी एक पार्ट दे देगा
तो हम सॉल्यूशन देखते हैं। पहले हमने देखा कि डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन हमको गिवन है 1.2 ग्राम पर एमएल। तो पहली बात, हमें वॉल्यूम के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो हम वॉल्यूम सॉल्यूशन अज्यूम कर लेते हैं 1000 ml। अगर ये 1.2 ग्राम पर लीटर होता तो मैं 1 लीटर अज्यूम करता। तो हम यहां से एक चीज निकाल सकते हैं, मास ऑफ सॉल्यूशन इज इक्वल टू डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, दैट इज 1.2 इनटू 1000 ग्राम, दैट इज 1200 ग्राम, राइट। अब दो मोलर NaOH प्रेजेंट है, दो मोलर NaOH, तो NaOH की जो मोलरिटी है वो क्या हो जाएगी, मोल्स ऑफ NaOH अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ये हो जाएगी मोलरिटी NaOH की। दो गिवन है, मोल्स उसके निकालने हैं और वॉल्यूम मैंने मान ली 1 लीटर, यहाँ पे लीटर में लेते हैं ना, इज इक्वल टू 1 लीटर भी लिखते हैं। तो यहां से NaOH के मोल्स कितने हो जाएंगे, मोल्स ऑफ NaOH इज इक्वल टू 2। अगर मोल्स ऑफ NaOH हो गए, यानी कि मास ऑफ NaOH अपॉन मॉलिकुलर मास ऑफ NaOH इज इक्वल टू 2, और NaOH का मॉलिकुलर मास अगर आपको निकालना है तो यहां पे देखिए Na का होता है 23, हाइड्रोजन का होता है 1 और ऑक्सीजन का होता है 16, दैट इज 40। तो दैट इज मास ऑफ NaOH अपॉन 40 इज इक्वल टू 2। तो यहां से जो भी मास ऑफ NaOH होगा इज इक्वल टू 80 ग्राम्स, राइट। अगर वो 80 ग्राम से और मास ऑफ सॉल्यूशन हमें पता है 1200 ग्राम है, दैट इज योर मास ऑफ NaOH प्लस मास ऑफ वाटर। वाटर कहां से आ गया, एक चीज याद रखिए, सॉल्यूशन कहीं भी लिखा है और आपको सॉल्वेंट की कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है, तो अज्यूम इट इज वाटर। क्यों, वाटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट, वाटर इज अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट इज इक्वल टू 1200। तो ये कितना है आपका, 80 प्लस मास ऑफ वाटर इज इक्वल टू 1200। तो यहां से मास ऑफ वाटर कितना आ जाएगा, 1200 माइनस 80, तो 12 में से 100, 1200 में से 100 जाते तो 1100 बचता है, लेकिन 20 जोड़ देंगे तो इट इज 1120 ग्राम। अब पहला पार्ट निकालिए, पहला पार्ट क्या है, पहला पार्ट आपको निकालना है, लेट मी क्रिएट सम स्पेस ओवर हियर, राइट। पहला पार्ट आपको निकालना है, और थोड़ा सा क्रिएट कर लेते हैं, लेट मी इरेज इट अ बिट, वेट फॉर अ व्हाइल, लेट मी इरेज इट। राइट, तो अब आपको निकालना है वेट बाय वेट परसेंटेज ऑफ NaOH, राइट। तो अगर आपको निकालना है वेट बाय वेट परसेंटेज ऑफ NaOH is equals to nothing but weight of NaOH upon total weight into 100. Weight of NaOH आपने निकाल लिया था 40 into 2 80 आया था, है ना, weight of NaOH आया था 80, ये रहा, upon total weight 1200 into 100। तो ये दो इससे कट जाएंगे, that is 40/6 यानी कि 20/3 यानी कि 6.67%, ये हो गया आपका weight by weight percentage of NaOH। weight by weight percentage of water भी निकालना है, वो भी आसान है, वो भी निकाल देते हैं। weight by weight percentage of water is equals to weight of water upon total weight into 100. Weight of water is 1120 यानी 1120 upon 1200 into 100, that is nothing but 1120 upon 12, that is 560 upon 6, that is your 280/3 या फिर into 100, ये डायरेक्ट इतनी परसेंटेज आ जाएगी। या एक और तरीका है, 100 माइनस आप 6.67 भी कर सकते हैं, that is your 93.33। एक्सक्यूज मी इफ कैलकुलेशंस आर रॉन्ग, राइट, बट कॉन्सेप्ट एकदम सही सिखाऊंगा। ओके, ये हो गया ना, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH निकालना है, ठीक है साहब। पहले फॉर्मूला लिखते हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH क्या होगा। मोल फ्रैक्शन अभी हम आगे पढ़ेंगे, मोल फ्रैक्शन का टर्म हम आगे पढ़ेंगे। मोल फ्रैक्शन हम आगे पढ़ेंगे, देखिए आगे आपके लिए मैंने डिजाइन किया है मोल फ्रैक्शन, बट फिर भी मैं एक बार आपको जिस्ट दे देता हूं। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, नथिंग बट मोल्स ऑफ ए अपॉन, अगर मेरे को ए का मोल फ्रैक्शन लिखना है, अपॉन टोटल मोल्स
इनटू 100। तो अब मेरे को क्या लिखना है, मेरे को मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH लिखना है, मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर भी लिखना है, ठीक है। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH क्या होगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH होगा आपके पास मोल्स ऑफ NaOH अपॉन टोटल मोल्स इनटू 100। अब मोल्स ऑफ NaOH आपके पास कितने हो जाएंगे, मास ऑफ NaOH अपॉन मॉलिक्यूलर मास ऑफ NaOH अपॉन मास ऑफ NaOH अपॉन मॉलिक्यूलर मास ऑफ NaOH प्लस मास ऑफ वाटर अपॉन मॉलिक्यूलर वेट ऑफ वाटर इनटू 100। तो आपका फाइनल फॉर्मूला ये निकल गया है, राइट। तो लेट मी क्रिएट सम स्पेस मोर अगेन, ठीक है। तो इससे आप, तो मास ऑफ NaOH आपके पास कितना था, 40 × 2 = 80 अपॉन वेट ऑफ NaOH इज 23 = 40, ठीक है, अपॉन 80/40 प्लस मास ऑफ वाटर 1120 अपॉन 18 इनटू 100। तो इसको यहां से कट करके 2 लिख देता हूं, तो ऊपर तो हो गया 2, नीचे हो गया 2 प्लस 1120 अपॉन 18 इनटू 100। तो इतना परसेंट, इतना जो भी होगा आपका ये मोल फ्रैक्शन, 100 इनटू 100 क्यों करना है, सॉरी 100 नहीं करना, परसेंटेज थोड़ी मोल फ्रैक्शन है। तो ये हो गया आपका मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH। अब आपको मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH पता लग गया है, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH पता लग गया है, मान लो कुछ भी टर्म आ गया आपके पास, मान लो कुछ भी टर्म आ गया m, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर क्या होगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर सिंपली 1 माइनस m हो जाएगा, ये हम अभी आगे सीखेंगे। नेक्स्ट इज योर मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ NaOH, ओहो ये तो अभी सीखा था, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ NaOH इज इक्वल टू, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ NaOH इज इक्वल टू वेट ऑफ NaOH अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100। अगर मैं ये ग्राम में लिख रहा हूं तो ये मिलीलीटर में लिखूंगा, और अगर मैं ये किलोग्राम में लिख रहा हूं तो ये लीटर में लिखूंगा। मेरे को ग्राम में पता है 80, तो मैं ग्राम में लिख लेता हूं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मेरे को 1000 लीटर पता है, और इनटू मैं 100 कर देता हूं, तो ये हो जाएगा 10 से 10 कर जाएगा, दैट इज 8% वेट बाय वॉल्यूम NaOH इज प्रेजेंट इन सॉल्यूशन, 8%, राइट। तो ये भी हो गया, तो हमने सिंपली किया क्या, हमने एक बार मैं वापस समराइज कर देता हूं, किया क्या हमने, क्या किया, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन जो थी ना वो हमको 1.2 ग्राम पर ml गिवन थी, तो हमने सॉल्यूशन का वॉल्यूम मान लिया 1000 ml है, क्योंकि हमको वॉल्यूम के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। अगर सॉल्यूशन का वॉल्यूम 1000 ml है, तो हमने डेंसिटी इज इक्वल टू मास बाय वॉल्यूम से मास ऑफ सॉल्यूशन निकाल लिया, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, राइट, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, ओके, वो ये आ गया 1200 ग्राम। उसके बाद हमने क्या किया, हमको मोलरिटी पता थी NaOH की, तो मोलरिटी हमें अगर NaOH की पता थी, तो हमने मोल्स अपॉन वॉल्यूम करा, वहां से NaOH के मोल्स निकाले, NaOH के मोल्स आ गए 2, वहां से हमने मास ऑफ NaOH निकाला। सबसे पहले हमने ये क्यों किया, क्योंकि हमको पहले क्वेश्चन में वेट ऑफ NaOH चाहिए था, इसलिए हमने वेट ऑफ NaOH निकाला, वो आ गया आपके पास मोल्स अपॉन मॉलिकुलर वेट इज इक्वल टू 2, तो वहां से मॉलिकुलर वेट हमने NaOH का 40 सब्स्टिट्यूट किया, जो कि हमने इधर कैलकुलेट किया, इधर कैलकुलेट किया ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सॉल्व किया, तो 14 × 2 ये कितना आगे पास 80 ग्राम्स आ गया। फिर हमने देखा कि मास ऑफ सॉल्यूशन तो 1200 ग्राम था, तो उसमें से अगर NaOH 80 है, तो बचा हुआ वाटर कितना हुआ, वाटर हो गया 1200 - 80 यानी 1120 ग्राम वाटर बच गया, अच्छा जी। फिर हमने वेट बाय परसेंट, वेट बाय वेट परसेंट NaOH लिखा कि वेट ऑफ NaOH अपॉन टोटल वेट इनटू 100 यानी 80/1200 × 100, तो यहां से 6.67% आया। फिर वेट बाय वेट परसेंटेज वाटर का हमने डायरेक्टली फॉर्मूला लिखा और कुछ कैलकुलेशन करी, लेकिन कैलकुलेशन टीडियस हो रही थी, तो हमने क्या किया, 100 में से वेट बाय वेट परसेंटेज ऑफ NaOH माइनस कर दिया, तो बचेगा जो वेट बाय वेट परसेंटेज ऑफ वाटर हो जाएगा, दैट इज 93.33%, ठीक है। फिर अगर हमको मोल फ्रैक्शन निकालना था, किसका, हमको मोल फ्रैक्शन निकालना था NaOH का, और मोल फ्रैक्शन निकालना था वाटर का, तो हमने क्या किया, मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH का मोल्स ऑफ NaOH अपॉन टोटल मोल्स इनटू 100, दैट तो मोल्स ऑफ NaOH लेंगे, मास ऑफ NaOH अपॉन वेट ऑफ NaOH अपॉन मास ऑफ NaOH अपॉन वेट ऑफ NaOH प्लस मास ऑफ वाटर अपॉन वेट ऑफ वाटर इनटू 100, ये टोटल हो जाएगा। तो हमने मोल्स लिखे NaOH के 80/40 अपॉन टोटल हमने लिखा 80/40 प्लस 1120/18 जो कि हमने लिखे मोल्स ऑफ वाटर, राइट।
जो कि हमने लिखे मोल्स ऑफ वाटर, तो इसको हमने कैलकुलेट किया, तो यहां से ये कुछ मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH निकल कर आ गया। ठीक है, अगर मोल फ्रैक्शन NaOH निकल कर आ गया तो मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर डायरेक्टली 1 माइनस मोल फ्रैक्शन ऑफ NaOH हो जाएगा, क्योंकि दोनों का सम कितना होगा 1, ये हम आगे देखेंगे। फिर हमको निकाला था वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ NaOH, तो वेट ऑफ NaOH अपॉन वॉल्यूम टोटल इनटू 100 चाहिएगा, तो अगर मैं वेट ग्राम में रखूंगा तो वॉल्यूम ml में रखूंगा, और अगर मैं वेट kg में रखूंगा तो वॉल्यूम लीटर में रखूंगा, राइट। तो मैंने वेट ग्राम में रखा, जो कि मेरे को पता था 80 ग्राम, जो कि मैंने अभी ऊपर निकाला, ये रहा जो कि मैंने अभी ऊपर निकाला था 80 ग्राम वेट ऑफ आपका NaOH, ये रहा, कहां गया, मिल गया, थोड़ा सा ये रहा वेट ऑफ NaOH आ गया आपका 80 ग्राम, जो कि मैंने अभी ऊपर निकाला था, तो मैंने इसको यहाँ पे 80 सब्स्टिट्यूट कर दिया, और वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हमने स्टार्टिंग में निकाल ली थी 1200, वो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इज 1000 ml, 1200 इज मास ऑफ सॉल्यूशन, सो यहाँ पे मैंने ऊपर सब्स्टिट्यूट किया 80, नीचे सब्स्टिट्यूट किया 1000, और इनटू 100 से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो दैट इज 8% वेट बाय वॉल्यूम NaOH। सो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं मोलरिटी का, ही फिर नेक्स्ट क्लास से और कॉन्सेंट्रेशन टर्म देखेंगे, राइट। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, एक क्वेश्चन और लिख लेते हैं मोलरिटी के ऊपर, एक प्यारा सा क्वेश्चन लिख लेते हैं, सिंपल सा स्वीट सा एक क्वेश्चन लिख लेते हैं मोलरिटी के ऊपर। एंड द क्वेश्चन गोज लाइक दिस, अगर आपको मान लीजिए निकालना है मोलरिटी ऑफ द सॉल्यूशन कंटेनिंग 2.8% मास वॉल्यूम सॉल्यूशन ऑफ KOH, कैलकुलेट मोलरिटी ऑफ सॉल्यूशन कंटेनिंग 2.8% मास वॉल्यूम KOH एंड मॉलिकुलर वेट ऑफ K इज गिवन एज 39, तो इसको देखते हैं सॉल्यूशन। तो आपको क्या गिवन है, मास वॉल्यूम मतलब कि वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज गिवन है KOH का, दैट इज नथिंग बट 2.8। इसको मैं क्या लिख सकता हूं कि वेट ऑफ KOH अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इनटू 100, ये लिख सकता हूं, लेकिन मेरे को वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आई एम अज्यूमिंग इट एज 1000 ml, राइट। तो मैं वेट ऑफ KOH इन ग्राम्स अपॉन 1000 इज इक्वल टू 2.8 कर दूं, तो यहां से मेरे पास वेट ऑफ KOH कितना आ जाएगा, वेट ऑफ KOH मेरे पास सिंपल आ जाएगा 2.8 इनटू 1000, दैट इज 2800 ग्राम। अच्छा भाई, ये तो बहुत बढ़िया हो गया। अब हम निकाल लेते हैं मॉलिकुलर वेट ऑफ KOH, तो मॉलिकुलर वेट ऑफ KOH क्या हो जाएगा, मॉलिकुलर वेट ऑफ KOH दैट इज 39 ऑक्सीजन का, 16 हाइड्रोजन का, 1 दैट इज 56। सो मोल्स ऑफ KOH कितने हो जाएंगे, इज मास ऑफ KOH अपॉन मॉलिकुलर मास ऑफ KOH, मास ऑफ KOH इज 2800 अपॉन 56, 28 इंटू 2 100 50 मोल्स हो गए, तो मोलैरिटी ऑफ KOH कितनी हो जाएगी, मोलैरिटी ऑफ KOH विल बी मोल्स ऑफ KOH अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, दैट इज वॉल्यूम हमने कितना माना है 1000 ml, दैट इज 1 लीटर, ये हो जाएगा 50/1, यानी कि 50 मोलर, राइट। सो दैट्स इट फॉर द वीडियो, लाइक इट, कमेंट योर डाउट्स एंड शेयर इट विद योर नियर एंड डियर वंस। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, वी विल बी कंसीडरिंग सम मोर कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, राइट, सम कंसेंट्रेशन टर्म्स हम और आगे की वीडियोस के अंदर डिस्कस करेंगे। लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल, और जो सरप्राइज साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, राइट। सो दैट्स अप गाइस, बाय बाय, दैट्स अप फॉर मी, ऑल द बेस्ट एंड स्टे सेफ, थैंक यू।